कॉफसिल्स डीएक्स, कॉफसिल्स एलएस, क्या दोनों सेम कफ सिरप है? चलिए समझते हैं। कॉफसिल्स डीएक्स में डेक्स्ट्रोमेथासोन, क्लोरफेनामाइन और फेनिलफेरिन होता है। इसका यूज ड्राई कफ, सूखी खांसी और सर्दी जुकाम में यूज होता है। कॉफसिल्स एलएस, इसमें एम्ब्रोक्सोल, लियोसल्बुटामोल और गाइफेंसिन होता है। इसका यूज वेट कफ, बलगम को पतला करके बाहर निकालने का काम करता है। दोनों का यूज और कंपोजिशन अलग है, इसलिए अपनी मर्जी से इंटरचेंज नहीं करना चाहिए। हमेशा वही वेरिएटी यूज करें जो डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया है। ऐसी मेडिसिन फैक्ट के लिए फॉलो करें कुलदीप मेडिकोज को। शेयर करो वीडियो ताकि और लोग भी अवेयर हो सके।